Fammi Fanta. Good afternoon, everyone, and welcome you all to the third session of day five of 1 week faculty development program on skill development for employability and entrepreneurship presented by Training and Placement Cell of Guru Jambheshwar University of Science and Technology and sponsored by All India Council for Technical Education. Professional excellence means being recognized for your skills as a communicator and serving as a role model to others. It is normally associated with knowledge and skill. A professional is a knowledge worker, and therefore knowledge and skill are undoubtedly some of the important values of a professional work. But for excellence, knowledge and skill alone are not enough. Something more is needed. So I would like to call upon Assistant Director, Training and Placement Cell of Guru Jambheshwar University of Science and Technology, Dr. Aditya Veer Singh Sir, to welcome our honorable speaker of this session, Mr. Pankaj Asija. Sir, please. Thank you, Samta. Good afternoon to our today keynote speaker, Mr. Pankaj Asija ji. A warm welcome to Pankaj Asija ji and our director, Shri Pratap Singh Malik ji. Mr. Pankaj Asija ji has been associated with the Guru Jambheshwar University for past many years. We have been taking his services. He's been training our students on various platforms like communication skills, group discussion, interviews, and resume making. A lot of things he has been training our students for the past many years. So Pankaj Asija is a global speaker and a public speaking coach. He has been personally training hundreds of working professionals and helped them transform into leaders through his personalized coaching program, offline and online both. So he has transformed almost 1,000+ people and made them a confident speaker and powerful communicator. So today we have requested him to give this session, and we want the same thing from him to convert these participants into a confident speaker also. So I request Mr. Pankaj Asija ji to start his session. Very good morning to all of you. Now you must be thinking, why good morning? That reason I'll be telling some other time. But before I start, before I begin, I would like to give my humble thanks and my gratitudes to the Guru Jambheshwar University Training and Placement Department, Director Pratap Singh Malik ji, then Aditya Veer Singh ji, because they have been regularly giving me the opportunity. And this time I am really, really thankful to you both particularly, because I know that I could not follow up the mail, I could not revert back for quite a long time. Then to being patiently, you have been following me up, sending me the message. Thank you so much. Thank you so much. Thank you so much. So let's begin with the professional excellence. Samta gave her explanation of the professional excellence. My explanation is a little different, and we'll be going through that. Aditya Veer Singh ji has already given my introduction. I have been associated with the Guru Jambheshwar University on an average like 10 years. It's 11, 10, 9, somehow like that. And I run my own institute too for the last 17 years. Now, this 1st January, we'll be completing at 17 years. And earlier we were training like 500,000 people every year. But now, thanks to COVID, in the last one year, I would say, we started this another level of a journey, July 2020. And by this July 2021, in 1 year, I was blessed to coach 80,000+ people. And being added every week now, we are adding 1,000 people more. So that's how we need to utilize any pandemic or any adversity coming. But that is only possible when we focus on our excellence. Excellence is not a word. It is itself a complete word. How? You see, let me start my PPT. If you give me a 1 minute time, then we'll be going further. Here we start. Professional excellence. To understand professional excellence, we need to go to the personal excellence.
Once you understand the personal accident, it would become very easy, way easier for you to understand the professional excellence. Let's know the definition of the personal excellence. Producing your best in any given situation, within or without a conducive environment. Now, अपनी बेस्ट करना और अच्छा रिजल्ट लाना, सिर्फ बेस्ट नहीं करना, अच्छा रिजल्ट लाना, प्रोड्यूसिंग योर बेस्ट, इट्स नॉट अबाउट गिविंग योर बेस्ट, इट्स प्रोड्यूसिंग योर बेस्ट इन एनी गिवन सिचुएशन. सिचुएशंस तो बहुत सारी होती है ना, जैसे कोविड वाज़ द वन सिचुएशन, देयर आर मेनी एडवर्सिटीज. हमारे जिंदगी में अच्छी सिचुएशन, अच्छे जो मोड होते हैं वो शायद कम आते हैं, बुरे मोड ज्यादा आते हैं. आते तो इक्वली होंगे और इवन अच्छे ज्यादा आते होंगे, बट हमारा ध्यान बुरों पर ज्यादा जाता है. तो इसमें साफ साफ बताया गया, जब हम एक्सीलेंस की बात करते हैं, इन एनी सिचुएशन, कोई भी सिचुएशन हो, या वो आप इन द कंड्यूसिव, विद इन और विदाउट कंड्यूसिव एनवायरनमेंट, मतलब या तो वो एनवायरनमेंट आपके हेल्पफुल है या आपके अगेंस्ट है, बट आपको क्या प्रोड्यूस करना है, योर बेस्ट. दिस इज कॉल्ड पर्सनल एक्सीलेंस. आई रिपीट इट, अब बिना डिफाइन किए मैं एक बार आराम से बताता हूं. किसी भी एनवायरनमेंट में, किसी भी सिचुएशन में अपना बेस्ट प्रोड्यूस करना, देना नहीं, बेस्ट प्रोड्यूस करना, मतलब कि रिजल्ट लाना ही लाना है हमको, उसको कहते हैं पर्सनल एक्सीलेंस. अगर प्रोफेशनल की बात करेंगे तो सिंपल सी बात है, प्रोफेशनल एक्सीलेंस इज प्रोफेशनल एटमोस्फियर में, प्रोफेशनल एनवायरनमेंट में अपना प्रोफेशनली बेस्ट देना. आपको कोई भी सिचुएशन आ सकती है, वहां पर प्रोफेशनल सिचुएशन, आपके स्किल से रिलेवेंट सिचुएशन, बहुत सारी प्रोफेशनल सिचुएशन होती है. ऐसा हो सकता है कि आप एक माइक्रो प्रोसेसर इंजीनियर हैं और एक ऐसा टास्क आ गया जो आपने कभी पढ़ा नहीं, तो आपके लिए प्रोफेशनल सिचुएशन हो गई और आपको वो कंप्लीट करना है, आप मना कर नहीं सकते. तो उस कंडीशन में भी आपको अच्छे से अच्छा रिजल्ट लाना. आपकी तबीयत खराब है, यू आर रनिंग विद द टेम्परेचर 102, बट यू आर कमिटेड टू द प्रोफेशन. अब वो प्रोफेशनल सिचुएशन है, कोई काम है, तो आपको वो, जब आपको उस 102 फीवर के साथ भी करना है, वो भी अपना 100% के साथ, इवन 200% के साथ, दैट इज कॉल्ड प्रोफेशनल एक्सीलेंस. वो कैसे आएगी, और विद इन द कंपनी, अंडरस्टैंड नाउ, आपने अब तक जो सेशन लगाए, प्रताप सर हैज टोल्ड मी वन थिंग, आप सब ने कुछ लगभग बहुत सारे सेशन अब तक आप अटेंड कर चुके हो, सब सेशंस में एक बात को कंक्लूड किया गया है कि हाउ टू एंटर इन द कॉर्पोरेट. एंट्री, लोग कहते हैं एंटर करना मुश्किल है, बट आई वुड से एंट्री इज इजी, वे इजियर then growing within that organization or switching the organization. उसी organization में grow करना, उसी organization में बहुत अच्छी reputation hold करना और switch करना बहुत ज्यादा difficult है. But अगर आप professional excellence को रखते हैं तो हो जाएगा. I hope you understand personal excellence and the professional excellence. Now let's go with one music, और इसमें subtitles आएगा, आपको पढ़ना है, आपको उसको feel भी करना है. That is in English, that's why I have added subtitle so that you can easily speak along with that with the same energy. This is just for the 2 minutes and then we'll start our session. Ever been in a position when you're always asking why? Thinking that your tears will never dry. Every time that you glance at the sky, your mind's there, but you know you don't got the wings to fly. You feel the wind gently touching your skin, and the voices from I'm so sorry. Within are yelling, you shouldn't try. But you're not listening, on your face is a grin. You take the chance even if you shoot into the ground. The world says no, but you say yes. Don't let the negativity take over, do your best. The road you're paving causes feelings that are hard to express. But I promise you that at the end lies the success. Your chest is heavy, all the burdens you carry are slowly taking a toll on your mental inside. I want you to give me a promise and you to truly be honest, that giving up is never going to be what you decide. I know that you've been running your whole life, walking through the darkness with practically no light, feeling depressed, under pressure, a low life, like there's no one to help you to get through all the cold nights. Look in the mirror, tell me, what do you see? A person climbing to the absolute peak. Don't need excuses, cause you are not weak. So chin up and be the very best you can be. Hero, you are a hero. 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 You are a hero.
falling onto the windows, taking the whistles that appear as the wind blows. Remember as a kid for the ringtone, you had a great speech, tell me what did that kid know? He knew that failure is a part of success. He knew the lessons are what makes you progress. He knew your quest would put you under the stress, but he also knew the hunger that you truly possess. You've been a great one, still is what you're made of. You've been the same one ever since day one. Became a legend, haven't even finished phase one. Imagine what you'll be when you reach the main one. Predictable how one moment you're on the ground, and the next one you're flying high above the clouds. It's true, the higher you go, the longer you fall. But no matter what happens, you truly need to be proud. I know that you've been running your whole life, walking through the darkness with practically no light. Feeling depressed, under pressure, a low life, like there's no one to help you to get through all the cold nights. Look in the mirror, tell me what do you see? A person climbing to the absolute peak. Don't need excuses, cause you are not weak. So chin up and be the very best you can be. Hero, you are a hero. You are a hero. So can you all come and type in the chat box, I am the hero, in place of saying you are the hero. Now you need to basically beat your chest and say, I am the hero. And that's what, once you say this, once you feel it, you then you feel that there is a hero within you. You know, in India, the definition, when I was growing up in the childhood, like definitely every child grows in a childhood only. when I was growing up, I heard this word hero, and most of the people used to tag this word hero with actor and actress. Right. But when I grew up, I came to know the hero does not mean an actor and actress. Hero only means one who passes through all the good and the bad situation. So now you need to feel as a hero. You need to go and type in the chat box. There are 92 people, including me. I've logged in with the two devices. There are 90 people except me. You all need to say now in the chat box, I am the hero. Go and type it. I know it would be taking some of the time in the chat box, but go and type it and say, I am the hero. Heroes don't give up. Understand? Heroes don't give up. And I want you to be stubborn, adamant. You know, I was in one of the organizations and I asked some people, what do you want to be? Dog? Donkey or pig? Most of them said, no, it's better to choose the better one. They all are the animals, let's choose the better one, the dog. I said, that's where you make the mistakes. Dogs are never the heroes. Pig are the heroes. Why? Pig are so stubborn. Now, what happens? Let me explain that about a dog and a pig. Let's say you are riding a bicycle or a bike or a car. There's a dog on the road. Let me mix this with Hindi. There's a dog on the road and it is a dog. Let's consider this is a dog and you are coming with a bike. Now you take left, dog takes left. You take right, dog take right. Left, right, da. Ultimately, you bump into the dog. The dog bumps into you. But now think of a pig sitting. This is a pig and you're coming. You honk horn. You honk multiple times horn. Pig will not move. The pig has taken a decision to be here. It means the pig is going to be here. So though the pig is not a good word, I apologize if I offended you, but we need to have the character of some people, some animals. So you are the hero. Heroes don't give up. Pigs don't give up. Great. Lovely. Give me the high five. Lovely. So professional excellence simply means producing your best in any given professional situation within or without a conducive environment. Aapko conducive, helpful environment milne bhi nahi wala. Aapko kya lagta ki aapko comfortable environment milega? Nahin. Jo aap expect karte ho, organizations are entirely different.
बिल्कुल अलग है। आपको लगता है कि लोग कॉपरेट करेंगे? नहीं करेंगे। अग्री, नहीं करेंगे। सो आपको उस एनवायरमेंट में सेट होना है। दैट्स हाउ यू नीड टू बिल्ड योर प्रोफेशनल एक्सीलेंस। सो हाय, आई एम योर कोच पंकज जसीजा फॉर टुडे। I am a leadership mindset and strategies, peak performance expert, professional speaker, member of APSS, Asia Professional Speaker Singapore, member of PSAI, Professional Speaker Association of India. And I got to know one of my colleagues from the PSAI was here yesterday only. Otherwise, today he was delivering the session on LinkedIn, Sagar Almani. Professional speaker coach and founder of PSAI Institute. That's an institute in our own city, Hisar. Yeah, in your city, in my city. I come from Hisar. Let's get into the deep learning now. Deep dive into great learning. Look at this young baby. How he is diving into water. We need to dive into the great learning. So ready? I'll be asking a lot of questions from you. And I want you to respond me very, very quickly. If you're ready, type R in the chat box. R stands for ready. Type R in the chat box. R stands for ready. If you're ready to have a deep dive, then type R. I got less people writing, I'm a hero. I think people are not therefore the chat, right? So all our volunteers, I believe, are writing. Remember, you are a hero, and heroes take all the challenges. Now, professional excellence, when you need to produce the best result in the professional atmosphere, you need a couple of skills. The first is hard skill. Hard skill matlab, जो स्किल आप यूनिवर्सिटी में सीख रहे हैं, इवन यू आर लर्निंग द सॉफ्ट स्किल्स टू। अब हार्ड स्किल, व्हाट डज हार्ड स्किल मीन? आप इलेक्ट्रॉनिक एंड कम्युनिकेशन के इंजीनियर हैं या आप कोडिंग करते हैं, तो जब आपकी कोडिंग में महारत होती है, मतलब डीप डाउन तक महारत होती है, दैट इज कॉल्ड योर हार्ड स्किल 100% पे है। अगर आपका हार्ड स्किल 50% पे है, तो पहली बार आपको प्रॉब्लम नहीं आएगी गेटिंग इन द जॉब, क्योंकि जॉब में जब हम जाते हैं तब हार्ड स्किल से ज्यादा सॉफ्ट स्किल के ऊपर फोकस किया जाता है। बट जब मिल जाती है जॉब, उसके 6 महीने के बाद आपके हार्ड स्किल के साथ साथ आपके सॉफ्ट स्किल पे फोकस किया जाता है और हार्ड स्किल को प्रायोरिटी दी जाती है। अगर कोई जैसे बचपन में या अभी भी एक स्टूडेंट के अंदर सॉफ्ट स्किल्स नहीं है, उसको बोलने की तमीज नहीं है, उसको रिएक्ट करने की तमीज नहीं है, बट उसके रिजल्ट बहुत अच्छे, उसके 9th में 10th में 12th में 99 point something है, तो टीचर्स उसको कम टोकते। बट एक स्टूडेंट जिसका बिहेवियर बहुत अच्छा है पर पढ़ने में बिल्कुल डफर है, उसका हार्ड स्किल जीरो है, टीचर उसको ज्यादा पिंच करते रहेंगे। मेरी समझ आज आदमी मरने के बाद नहीं पता है या कुछ ज्यादा बुड्ढा होगा 60 साल का। कैन वी हैव एवरीवन म्यूट? आल्सो I can unmute myself. Thank you so much. So hard skills simply means आपको अपना जो core skills होता है वो अच्छे से आना चाहिए। Job लेते हुए इसकी थोड़ी सी कम जरूरत होती है, but job लेने के बाद इसकी बहुत जरूरत होती है। True। अगर आप company में sustain करना चाहते हैं तो hard skills और soft skills दोनों की जरूरत है, और job लेने के लिए soft skills की सबसे ज्यादा जरूरत है। So आज हमारा focus hard skill और soft skills से दोनों part पे रहेगा। अब professional excellence के लिए soft skill भी चाहिए। सॉफ्ट स्किल्स में बहुत सारी चीजें आती है, थाउजेंड्स ऑफ थिंग्स कम्स अंडर द सॉफ्ट स्किल्स। इसका जो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है सॉफ्ट स्किल्स में, वो है लीडरशिप, कम्युनिकेशन, एम्पैथी एंड डिसीजन मेकिंग। इसमें से दो चीजें मैं आज डीप डाइव चूज करने वाला हूँ, कम्युनिकेशन एंड एम्पैथी। लीडरशिप के ऊपर थोड़ा सा बता दूंगा। डिसीजन मेकिंग स्किल, विल हैव सम अदर टाइम सेशन डिस्कसिंग अबाउट द डिसीजन मेकिंग स्किल्स, क्योंकि डिसीजन मेकिंग स्किल कहीं ना कहीं पर्सनल लेवल पे भी आ जाता है, तभी मैंने इसको एक्सक्लूड कर दिया। लेट्स ओनली फोकस ऑन द प्रोफेशनल लेवल टुडे। नाउ, अनएम्प्लॉयमेंट विद इन हरियाणा कितनी होगी, कोई गेस? जब आप इंटरव्यू में जाते हैं, परसेंटेज ऑफ पीपल गेट सिलेक्टेड इन अ फर्स्ट गो कितने होते हैं? एनी गेस? आप अंदाजा मुझे बताओ, चैट बॉक्स में बता दो। अनएम्प्लॉयमेंट रेट इन हरियाणा, मतलब हाउ मेनी पीपल आर अनएम्प्लॉयड आउट ऑफ 100, 100 में से कितने लोग अनएम्प्लॉयड रह जाते हैं इवन आफ्टर ग्रेजुएशन? और देयर इज अगेन समबडी हैज टर्न्ड ऑन द माइक। सिक्सटी पीपल रिमेन अनएम्प्लॉयड। रक्षांदा जांगरा हैज रिप्लाई द 60। एनीबडी एल्स?
कुछ और भी बता सकते हैं मुझे? अनएम्प्लॉयमेंट जो है 70-75 35 क्वेश्चन एक बार दोबारा से बताऊंगा, अनएम्प्लॉयमेंट पहले इंटरव्यू के वक्त कितने लोग 100 में से सिलेक्ट होते हैं? चलो लेट्स अंडरस्टैंड अनएम्प्लॉयमेंट का रीजन हार्ड स्किल्स सॉफ्ट स्किल्स दोनों रहता है, समझते हैं, डीप डाइव समझते हैं। दिस इज माय जॉब क्वाड्रेंट, पंकज असीजा जॉब क्वाड्रेंट, दिस हेल्प्स पीपल गेटिंग जॉब एंड एक्सेलिंग इन जॉब। अब ये देयर इज अ ट्रायंगल यू आर एबल टू सी, इस ट्रायंगल में यहां पर लिखा है स्किल्स पीपल अक्वायर, जो स्किल्स लोगों में होते हैं, ये जीरो है, दिस इज जीरो, लेट मी चेंज द कलर, स्किल्स पीपल रिक्वायर दिस इज जीरो एंड दिस इज 100। माय हैंडराइटिंग इज नॉट गुड है। नंबर ऑफ पीपल लुकिंग फॉर द जॉब, अब यहां पे जो लोग हैं, ट्रायंगल क्या होता है, ऐसे होता जा रहा है, तो नीचे तो ज्यादा लोग हैं जॉब ढूंढने वाले, ऊपर कम है, ठीक है, क्योंकि स्किल्स कम है। अब समझते हैं इसको, इस पहले ट्रायंगल को समझो। लेट से स्किल्स पीपल अक्वायर इस लेवल पे जीरो हैं और जिनके पास स्किल्स कम है वो जॉब ज्यादा ढूंढ रहे हैं, वो लोग ज्यादा हैं जिनके पास स्किल्स कम है, वो लोग कम है जिनके पास स्किल्स ज्यादा है। Understand? Whenever I ask understand, you can type you. You mean you understand. It allows me to go further. It should be two-way communication. Miss Jangda is quite active. Now, understand the another triangle. Vacancies for the skillful people. Ab skillful people ke liye vacancies zyada hai. Ye triangle is opposite now. It is not, it is like this now. Vacancies for the skillful people is more. Skills companies acquire. Base level pe company ko kam skills chahiye, but kam log chahiye kam skills wale, jyada log chahiye skills wale. Understand? Ab isko, is quadrant ko acche se samajhte hain. Ye wo hai, this is the part first wala. Ab aap samjho. Vacancies for skillful people is very high, but skillful people are very less. तो क्या होता है? Vacancies with skill ये हैं, यहाँ पे लोग ही नहीं है, यहाँ पे जगह ही खाली है, लोग ही नहीं है, तो जॉब कैसे लगेगी? अगर जॉब लग भी गई तो सस्टेन कैसे करोगे? और वैकेंसी और पीपल विदाउट स्किल्स ये अनएम्प्लॉयड रह जाते हैं फिर। अगर आपके पास स्किल्स नहीं है तो आप अनएम्प्लॉयड रह जाओगे। You understand now this? Vacancy with skills are vacant till now. Or people without skills are unemployed. So employed ratio is very less. तो इसका मतलब साफ साफ है, हमें सबसे ज्यादा जो फोकस करना होता है अपने स्किल्स को एक्वायर करने के लिए करना होता है। It simply means काफी बार जब हम जॉब ले लेते हैं हम भूल जाते हैं कि हमें और सीखना है ग्रो करने के लिए। मैंने ऐसे बहुत सारे लोगों को देखा है, आपने भी देखा होगा, हम कहीं ना कहीं एक कंफर्ट जोन में जाके बैठ जाते हैं, हमारे पास टाइम नहीं होता। 9 to 5 का तो जॉब है, कहने को 9 to 5 होता है, 9 to 9 होता है, हमारे पास और सीखने को टाइम ही नहीं है, हमारे पास अपने स्किल्स को शार्पन करने का टाइम नहीं है। अब शार्पन करने का टाइम नहीं होता तो कंपनी क्या करती है, कंपनी आपको 10% इंक्रीमेंट देती रहती है, 2 साल 3 साल 4 साल, 4-5 साल के बाद आप एक स्विच कर लेते हो, उस समय तक इन्फ्लेशन भी बढ़ जाती है, महंगाई बढ़ जाती है, तो आपको 50% तक का स्विच मिल जाता है। मतलब इफ यू आर वर्किंग एट 5 lakh, यू कैन इजीली स्विच टू 7.5 to 8 lakh और आप खुश हो जाते हो। ऐसा आप लगभग शुरू के 2 या 3 स्विच तो कर सकते हो 10 से 12 साल तक, बट उसके बाद आप वहीं पे अटके रहते हो।
क्योंकि स्किल्स तो आपके आज भी वहीं पर है जहां पे आपने ज्वाइन किया था, एक्सपीरियंस के साथ साथ जो बड़ा वो बड़ा, अदरवाइज नहीं हुआ। बट बाहर एक कॉम्पिटिटिव एनवायरमेंट क्रिएट हो गया। उस समय आज से 10 साल या 12 साल या 15 साल के बाद जो लोग कॉलेज ग्रेजुएट होंगे, पोस्ट ग्रेजुएट होंगे, यूनिवर्सिटी ग्रेजुएट और पोस्ट ग्रेजुएट होंगे, उनके अंदर एक कॉम्पिटिशन लेवल अलग होगा, उनकी लर्निंग अलग लेवल की होगी। तो आपका कॉम्पिटिशन उस समय अपनी एज ग्रुप के साथ नहीं होगा, उस एज ग्रुप के साथ होगा। रीजन, आपको तो 10% इंक्रीमेंट मिल रहा है हर साल, आप अब ज्यादा सैलरी पे बैठे हो 12 साल के बाद, 15 साल के बाद, क्या 15 लाख या 20 लाख की सैलरी पे बैठे हो। एक नया जो फ्रेशर आएगा वो क्या करेगा, उसके पास स्किल्स ज्यादा है, ज्यादा कॉम्पिटिटिव है, हार्ड स्किल्स ज्यादा है, हार्ड स्किल्स, हम आई हैव राइट नाउ फोकस ओनली ऑन द हार्ड स्किल्स, हार्ड स्किल्स ज्यादा है, और वो फ्रेशर 12 लाख की सैलरी पे ज्वाइन करना चाहेगा या 13 लाख की। कंपनी देखेगी भाई पंकज को 15 साल का एक्सपीरियंस तो है बट स्किल्स इसके अंदर नहीं है जो आज कंपनी को चाहिए अकॉर्डिंग टू टूडेज एनवायरमेंट। सैलरी में इसको ज्यादा दे रहा हूँ, इससे ज्यादा एनर्जेटिक आदमी, क्योंकि यंग लोग वर्क मोर, यू अंडरस्टैंड दिस, क्योंकि उनके अंदर ग्रो करने की, जब आप भी ज्वाइन करोगे तो 2-4-5 साल तक ग्रोथ की इतनी लालसा रहेगी आप में बहुत ज्यादा। दे वर्क मोर एफिशिएंटली, जूनियर पोजीशन ज्वाइन कर लेते हैं या सीनियर भी करते हैं तो नए कल्चर के अकॉर्डिंग करेंगे, तो दे गिव मोर ग्रोथ। ये हमारी सर्वेस कहते हैं, यंग पीपल गिव मोर ग्रोथ। डू आई मेक पॉइंट नाउ? तो कंपनी क्या करेगी, आपको फायर कर देगी या आपकी ग्रोथ रोक देगी या आपकी हरासमेंट शुरू कर देगी, आप अपने आप ही छोड़ दो या आप कहीं और स्विच कर जाओगे उतने ही पैकेज में, और फिर आप मिड करियर क्राइसिस में फंस जाते हो। आपको मालूम है इंडिया है, विद इन इंडिया 70% पीपल आर फेसिंग मिड करियर क्राइसिस। मिड करियर क्राइसिस की एज होती है एज बिटवीन लाइंग बिटवीन 35-42 और 45 तक, 35-45 ये मिड करियर क्राइसिस होते हैं जिस समय ग्रोथ रुक जाती है और इनसिक्योरिटी बहुत बढ़ जाती है, कहीं मेरे को फायर तो नहीं कर दिया जाएगा, वो कारण ये रहते हैं। और पूरे वर्ल्ड में ये चीजें 60% है, इंडिया में 70% है, पूरे वर्ल्ड में ये 60% है। ऐसा नहीं है कि पूरा जो विश्व है वो हमसे अच्छा परफॉर्म कर रहा है। अब इस इनसिक्योरिटी से बाहर आने के लिए यू नीड टू वर्क ऑन द प्रोफेशनल एक्सीलेंस, और उसके लिए जो मेन स्किल्स होता है दैट इज कॉल्ड हार्ड स्किल्स। इस क्वाड्रेंट को, इस टू ट्रायंगल्स को समझना बहुत जरूरी है, और यू नीड टू वर्क ऑन योर हार्ड स्किल्स। इवन आफ्टर गेटिंग जॉब आपको एक रूटीन बनाना है कि मैं कम से कम एक साल में अपनी 5% ऑफ द इनकम या 10% ऑफ द इनकम सिर्फ और सिर्फ हार्ड स्किल्स सीखने में लगाऊंगा, अपने आप को अपडेट करूंगा, चाहे उसके लिए आपको 5 दिन की छुट्टी लेनी पड़े या 10 दिन की छुट्टी लेनी पड़े। हमने जब ट्रैवल करना होता है ना फैमिली के साथ, जब ससुराल वालों के घर में कोई फंक्शन होता है छुट्टी लेके चले जाएंगे, बिल्कुल, बट वो छुट्टी हम अपने आप को अपडेट और अपग्रेड करने के लिए नहीं लेते। अब नहीं लेंगे हम, अगर 35 साल तक ऐसी छुट्टी नहीं ले रहे तो उसके बाद कंपनी ही हमारी छुट्टी कर देगी। अगर हम चाहते हैं कि कंपनी हमारी छुट्टी ना करे तो 35 साल तक थोड़ा सा कॉम्प्रोमाइज करना पड़ेगा आपको फैमिली टाइम के साथ, और अपने हार्ड स्किल्स को बहुत अच्छा करना पड़ेगा टिल एज 35। हाँ, लगभग इट इज कॉल्ड अराउंड 10-13 ईयर ऑफ द करियर। अगर आप ग्रेजुएशन के बाद शुरू कर रहे हैं तो दिस इज 10-13 ईयर ऑफ द करियर। अगर इस समय आप कॉम्प्रोमाइज कर लेते हैं देन लाइफ वुड बी सेट, क्योंकि आप बहुत कॉम्पिटिटिव बन जाएंगे आने वाले टाइम के अकॉर्डिंग। एंड यू नीड टू वर्क अकॉर्डिंग टू द फ्यूचर, नॉट अकॉर्डिंग टू द प्रेजेंट। प्रेजेंट के अकॉर्डिंग तो आप अपने स्किल इंप्रूव करोगे, फिर फ्यूचर पे करोगे, बिकॉज द टूडेज फ्यूचर इज टुमोरोज प्रेजेंट। जो आज का भविष्य है वो कल का वर्तमान है, और आपकी इनसिक्योरिटी कल आएगी, आपकी ग्रोथ कल होगी, आपको फायर कल किया जाएगा, आपने स्विच कल करना है, आज नहीं करना। They make point, do you understand? Do you get it? If you get it, type G. अगर यहां तक आया समझ तो G type करो। And these are said by surveys. I'm not saying this. मैं कौन होता हूं कहने वाला, मैं बिल्कुल नहीं कह रहा ये। अजीम प्रेम जी ने एक स्टेटमेंट दी थी, द स्टेटमेंट सेज, अजीम प्रेम जी की स्टेटमेंट कहती है, वी डू नॉट हायर इंजीनियर्स, वी मेक इंजीनियर्स। रतन टाटा जी ने कहा था, वी डू नॉट हायर पीपल ऑफ मैनेजमेंट,
we hire freshers and make them managers later. What does it mean? उनका कहने का मतलब था हम इंजीनियर्स हायर नहीं करते, हम एक अच्छा व्यक्ति हायर करते हैं शुरू में, अच्छा इथिकल वाला जिसमें हमें एनर्जी दिख रही हो, स्किल्स हम डालते हैं उसमें, बट वो सिर्फ शुरू शुरू में डालते हैं स्किल्स, बाद में आपको सीखने पड़ते हैं। बाद में कंपनीज के अंदर हार्ड स्किल्स की ट्रेनिंग कम और सॉफ्ट स्किल्स की ट्रेनिंग ज्यादा होती है, और यू नीड टू फोकस ऑन दिस। अच्छा, नाउ आई आस्क यू अ क्वेश्चन, why are people unemployed and why do they have insecurity in their mid career? लोगों में जॉब को लेके इनसिक्योरिटी क्यों आती है इन देयर मिड करियर, और क्यों सफर करते हैं वो? यू कैन टाइप आंसर, टेक योर टाइम, आई बी वेटिंग, कोई जल्दी नहीं है। ड्यू टू लैक ऑफ, एड करो यहां पे हार्ड स्किल्स, टेक्निकल स्किल्स जिसको आप कहते हैं, सॉफ्ट स्किल्स वो सिखाएंगे धीरे धीरे। नाउ जिंदल इंडस्ट्रीज, यू ऑल नो जिंदल ने लास्ट ईयर कोविड से जस्ट पहले, इवन ड्यूरिंग कोविड ऑल्सो, जो 45 से 55 की एज में थे, मतलब वो सीनियर हो चुके थे, उनकी सैलरी तो बढ़ चुकी थी क्योंकि एक एक्सपीरियंस के बाद आपका इंक्रीमेंट लगता जाता और कॉम्पिटिटिव आप कम हो जाते हो, कॉम्पिटेंट नहीं होते आपको जितना स्किल चाहिए, वो क्या करते हैं, जिंदल ने क्या किया, जिंदल गेव 3 months सैलरी टू दोज ऑल पीपल एंड फायर्ड देम ऑल टुगेदर। और ये जिंदल इंडस्ट्री में पिछले 4 साल से लगातार होगा, वो 2-3 महीने की सैलरी देंगे, दे फायर यू, दे हायर न्यू पीपल इवन फ्रॉम IIMs, इवन फ्रॉम IITs। भाई आप, यू आर टेकिंग 28 लाख रुपीज पैकेज, अब अच्छा आदमी आएगा, ज्यादा कॉम्पिटिटिव एनवायरमेंट से आएगा और कॉम्पिटेंट आएगा, वो 13 लाख के पैकेज पे काम करेगा। तो आजकल ये इंडस्ट्रीज का कोर हो गया, दिस इज द हार्श ट्रुथ ऑफ इंडस्ट्रीज इन द वर्ल्ड। और बाद में आप ब्लेम करते रहते हो, हटा दिया क्योंकि हम सैलरी ज्यादा ले रहे थे, आप ये नहीं देखते कि कोई हमसे कम सैलरी लेके हमसे ज्यादा काम करने के लिए आ गया, आप उनसे ज्यादा काम कर लो, राइट? ये दिस हैपेंड विद इन हिसार, हिसार शहर में हो रहा है पिछले 4 साल से। If you have somebody known in Jindal, you'll get to know this. Now, अब most of the companies want profit. SHRM एक organization है, SHRM मतलब Society of Human Resource Management. It's an international society. वो कहती है, on an average, each company faces $65 million loss just because of the poor communication, which is मोस्ट essential इन एनी ऑर्गेनाइजेशन। आपके सॉफ्ट स्किल्स के अंदर जो सबसे ऊपर आता है, दैट कम्स कम्युनिकेशन, क्योंकि आपका कम्युनिकेशन अच्छा होगा तो इट ऑटोमेटिकली रिफ्लेक्ट्स योर लीडरशिप क्वालिटी, आपके कम्युनिकेशन के कारण भी आप अच्छे लीडर बनते हो। तो दिस इज द रीजन आई हैव फोकस ऑन द कम्युनिकेशन एंड एम्पैथी, क्योंकि कम्युनिकेशन ओनली शोज एम्पैथी। तो ये दो स्किल्स बहुत इंपॉर्टेंट रह जाते हैं टू सस्टेन एंड रिटेन इन द न्यू ऑर्गेनाइजेशन। कई बार हम कहते हैं ना, उसकी बॉस से बहुत पटती है, अरे छोड़ो, उसका बोलने का तरीका शायद बहुत अच्छा है जिस कारण से उससे लोग बात करना चाहते हैं, उसकी बॉस से पड़ती है, उसको पता है मस्का कैसे लगाना है, आप लगा लो। मतलब डोंट ब्लेम एंड क्रिटिसाइज पीपल, आपको अपने ऊपर ध्यान देना है, व्हाई आई एम नॉट एबल टू रीच दैट लेवल। असली में क्या है, हमारे लिए तो हमारे पास एक्सक्यूजेस और रीजंस होते हैं कि मैं नहीं कर सकता ये क्योंकि दूसरा कर रहा है। अब दूसरा क्यों कर रहे हैं, वी फॉरगेट दैट। नहीं, आई एम नॉट सेइंग टू फ्लटर, मस्का लगाना या चापलूसी करना, चमचागिरी करने के लिए नहीं कह रहा, मैं कह रहा हूं अगर आप में कम्युनिकेशन अच्छा होगा ना, यू ऑटोमेटिकली कनेक्ट विद पीपल। और आज ये रूल मैं आपको बताने वाला हूं, हाउ टू टॉक इन एनी कॉर्पोरेट और अकॉर्डिंग टू द बॉस हाउ यू शुड टॉक, क्योंकि आप बॉस से जैसा बात करते हो उतनी ही आपकी ग्रोथ होती है, अंडरस्टैंड नो? और ये बात ध्यान रखना, इसका स्क्रीनशॉट ले लो। SHRM society has completely done 2-3 times survey, so average उन्होंने निकाला है 65 million per year per company loss just because of the poor communication. मुझे नहीं पता how many of you know him. Do you know him?
he has around 100 companies, but he does not go to companies. You know him? He's Warren Buffett. What does he say? One easy way to become worth 50% more than you are at least today. मतलब जिस point पे आज आप हो, अगर उससे आपको डेढ़ गुना बनना है, मतलब इससे 50% ऊपर जाना है, 100% होता तो डबल हो जाता, डेढ़ गुना बनना है. इन्वेस्ट एंड ओन योर कम्युनिकेशन स्किल्स. अब ये भी एक्सीलेंस का एक बहुत बड़ा पार्ट रहता है. दिस इज कॉल्ड कम्युनिकेशन स्किल्स. कम्युनिकेशन डज नॉट मीन इंग्लिश, बिल्कुल भी नहीं दोस्त. अगर आप सोच रहे हैं इंग्लिश तो बिल्कुल भी नहीं. इंग्लिश, देयर आर लॉट ऑफ पीपल हु आर स्पीकिंग इन इंग्लिश. Like you think the people in studying in a convent schools in Delhi, Mumbai, in all the metro cities, they're well versed in talking in English. Do they get that growth? Nahi, mere dost. Nahi. English communication nahi hai. English is just medium to convey the message. Kyunki ek language hai. Communication is the way to convey message. Message ko convey kaise karna? That's a communication. And the first important part, jo hum Haryanvi mein to kam hai, bhai. Hum Hisar walon mein hai kam. Mujh mein tha kam. अभी भी है. क्या? लिसनिंग स्किल्स. बोस, बिकॉज वी आर टॉकिंग अबाउट प्रोफेशनल एक्सीलेंसी, बोस के माइंडसेट से बात करनी है. अब हमें ये नहीं देखना कि मैं आपको क्या बता रहा हूं, आपको ये देखना है कि बोस को क्या चाहिए. मुझे वही बताना है जो बोस को चाहिए, जो प्रोफेशन को चाहिए, जो एक प्रोफेशनल एनवायरमेंट को चाहिए. उसमें एक्सीलेंट करने के लिए एक मेन जो पार्ट होता है, दैट इज लिसनिंग. मम्मी पापा का एग्जाम्पल, लेट्स से मम्मी पापा आर बोस. आप एक ऐसे बच्चे हो जो माँ बाप की कभी बात नहीं मानते, बट सुनते बहुत प्यार से हो. जब भी वो कह रहे होते हैं आप सुन लेते हो उनकी बात. करते हो या नहीं करते हो, बात की बात है. डू यू मेक योर पेरेंट्स हैप्पी जस्ट बाय लिसनिंग टू देम? क्या आपके मम्मी पापा खुश हो जाते हैं क्योंकि आप उनको सुन रहे हो ध्यान से? यस और नो? इफ यस, टाइप वाई. Just type Y, I would understand. This is easy to type Y. This is how the boss is. Boss चाहता है कि आप उसको ध्यान से सुनो. पहली बात, ये तो boss को खुश करने की है. दूसरी चीज, अगर आप आधा सुनोगे तो आप बात को भी पूरे अच्छे से समझ नहीं पाओगे. सो वी शुड ऑलवेज लिसन केयरफुली. लिसनिंग स्किल, अगर मैं कम्युनिकेशन की बात करूं तो लिसनिंग स्किल, अब व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन हियरिंग एंड लिसनिंग? कई बार आप उनको सुन रहे होते हो, समझ नहीं रहे होते, दैट इज कॉल्ड हियरिंग. जैसे कि दिस साउंड यू आर हियरिंग, यू डोंट नीड टू अंडरस्टैंड दैट. जबकि आप किसी की बात को भी सिर्फ सुनते हो, उस पर रिएक्ट नहीं करते, उसको समझते नहीं, देन यू हियर. अल्टीमेटली वी नीड टू लिसन, एंड इन द कम्युनिकेशन लिसनिंग प्लेज 83% रोल. सैड बट ट्रू, लिसनिंग इज 83%. एंड वन ऑफ द सर्वे हैज प्रूव्ड वी आर नॉट गुड लिसनर्स. There are only 3% people in the world are the good listeners. We need to become the part of that 3%. Pay attention. Do not judge. जो सुन रहे होते हो तो judge मत करो. Reflect करो. मतलब think over it and react it, reflect it nicely. Clarify. अगर कोई doubt होता है तो पूछो. Then summarize. Three things good listeners do. Listening भी कला है. समझनी है आपको. गुड लिसनर्स स्टॉप ट्राइंग टू विन कन्वर्सेशन. कोई बातचीत हो रही है, वो उस बातचीत में जीतना नहीं चाहते, वो ध्यान से सुनते हैं. आपको पता है जब ग्रुप डिस्कशंस होती हैं, जो लोग ध्यान से सुन के अच्छे से सिर्फ दो बार बोलते हैं, दे आर सिलेक्टेड. जो 10 बार बोल रहे होते हैं, हर जब भी कोई बोल रहा है उसको रोक देते हैं, टॉक देते हैं, उसकी बात में इंटरफेयर कर देते हैं, दे आर मोस्टली रिजेक्टेड. बाकी दैट डिपेंड्स ऑन कंपनी टू कंपनी. आई एम टॉकिंग अबाउट ऑल गुड कंपनीज. डू नॉट ट्राई टू विन ऑल द कन्वर्सेशंस. जिस दिन आप ये सोचना छोड़ दोगे कि मुझे ये बातचीत जीतनी है, उस दिन आप सुनना शुरू कर दोगे. नेल्सन मंडेला वाज वंस आस्क्ड,
why do you always speak at last in any meeting? Nelson Mandela smiled and said, my father was a member of panch, like panchayat, jaise hamare yahan panchayat hoti hai, aise wahan pe koi community thi, ek naam lati thi society ko. तो पंचायत में माय फादर वाज अ मेंबर. कोई भी झगड़ा हो जाता था मेरी कम्युनिटी में, सोसाइटी में, तो पांच छह लोग आते थे, उसमें पापा भी आते थे, तो पूरी बात पे डिस्कस हो जाते थे. बोले जब मैं टेंथ में था, एट नाइन टेंथ में था, तो पापा के साथ जाना शुरू कर दिया. तो मैंने पापा को बहुत सालों तक ऑब्जर्व किया और मैंने देखा पापा जनरली लास्ट में बोलते. मैंने पापा से पूछा, आप सबसे लास्ट में क्यों बोलते? तो पापा ने एक बहुत अच्छा आंसर दिया, उसने मेरी जिंदगी को बहुत प्रभावित किया और उसी के कारण आज एक नेल्सन मंडेला है, जिनके पास बहुत सारे अलग अलग कंट्रीज के भी अवार्ड्स हैं, नोबल पुरस्कार हैं. हमारे इंडिया से भी मिला उन्हें. इंडियन नहीं है, जो इंडियंस को पुरस्कार मिलना चाहिए वो उनको मिला. अब बात समझे हम. तो उन्होंने कहा कि मैंने मेरे पापा से पूछा, पिताजी आप सबसे लास्ट में क्यों बोलते हैं? तो डैड ने आंसर दिया, अगर मैं सबको ध्यान से सुनता हूँ, नोट डाउन करता हूँ कि कौन क्या कह रहा है, मैं उनको समझता हूँ, इसका मतलब जो लास्ट में मैं बोलूंगा सब बातों को ध्यान में रखते हुए बोलूंगा, मुझे कम बोलना पड़ेगा, आर्ग्यूमेंट मैं अवॉइड कर सकता हूं, मेरी एनर्जी सेव होगी और 70-80% पीपल मेरे साथ अग्री करेंगे. हाँ, 10-20% नहीं करते क्योंकि हम सबको खुश भी नहीं कर सकते. बोले तब से मुझे एक आदत पड़ गई कि चुप रहो और बहुत ध्यान से सुनो, सबसे लास्ट में अपनी बात बोलो. नहीं, मैं ये नहीं कह रहा लास्ट में बोलो, मैं ये कह रहा हूं कम बोलो बट अच्छे से सुन के समझ के उस पर अच्छे से रिएक्ट करके बोलो. अंडरस्टैंड? आस्क फॉर क्लेरिफिकेशन. अगर आपको कुछ समझ नहीं आया तो पूछो, व्हाट डज इट मीन, आई नीड टू अंडरस्टैंड इट इन डेप्थ. आस्क फॉर द क्लेरिफिकेशन. इससे बोस को लगता है कि आप इंटरेस्टेड हो सुनने में. और जब कोई दो कन्वर्सेशन हो रही हैं, डोंट इम्पोज योर सॉल्यूशंस. कई बार हमारे पास सॉल्यूशन होता है, उसको थोपो मत, डू नॉट इंटरप्ट, पहले औरों के सुन लो. अब चार लोगों के सॉल्यूशन है, अंडरस्टैंड ऑल फोर पीपल आर राइट अपने अपने नजरिए से. देखो आप गाड़ी से आते हो यूनिवर्सिटी में, आप अपने नजरिए से बिल्कुल ठीक करते हो, गर्मी है, दूर से आना होता है, कंफर्टेबल है, थोड़ा स्टैंडर्ड मेंटेन होता है. आप ऑटो से आते हो, आप अपने नजरिए से ठीक हो, सिर्फ 20 रुपए लगते हैं, ऑटो से पहुंच जाते हो. गाड़ी में तो बहुत मेंटेनेंस है, बहुत महंगी पड़ती है गाड़ी, फ्यूल महंगा हुआ. आप बाइसाइकिल से आते हो, आप अपने तरीके से बिल्कुल ठीक हो, फ्यूल बचता है, टाइम बचता है, इस मदर अर्थ को, नेचर को, प्रकृति को हम बहुत कुछ वापिस दे रहे हैं, कार्बन के जो फुटप्रिंट्स हैं वो कम कर रहे हैं. अब बाइक से आते हो, आप अपने तरीके से ठीक हो. अब ये चार अलग अलग पर्सनालिटी, तो चार अलग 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 तरह की सोच है, चार अलग अलग तरह के सोल्यूशन है. यस नो? यस. तो इसी तरीके से वंस यू आर इन द प्रोफेशन, यू आर फाइव क्लीग्स टॉकिंग और यू आर टॉकिंग विद योर बोस और देर इज अ बोर्ड मीटिंग गोइंग ऑन एंड यू नीड टू प्रेजेंट एंड स्पीक, यू नीड टू लिसन टू पीपल एंड यू नीड टू अप्रिशिएट पीपल कि उनके ओपिनियन अपनी जगह ठीक है. आपको अपना ओपिनियन देना है, इम्पोज नहीं करना. Unless you become the next level boss. Understand? अब जब हम कहते हैं do not interrupt, do not impose your solutions, उसमें कुछ चीजें हैं. Don't make people feel, लोगों को मत दिखाओ कि you are more important than them. Don't make them feel I'm important than you are. What I have to say is a more interesting. ऐसी कोई feeling मत रखो जो मेरे पास है information वो ज्यादा interesting है. Not at all. I don't really care what you think. मुझे बिल्कुल भी care नहीं आप सोचते क्या हो. I don't have time for your opinion. नहीं, सबको सुनना है. सुनना is a कला. Listening is an art. Become good listener. पहली चीज मैंने आपको बताई थी आज, hard skills के ऊपर बहुत काम करना है. Sharpen your hard skills. Second, you need to have a good listening skills. ये बचपन से सुनते आ रहे हैं, but फिर भी we listen to reply not to understand, but हमको करना क्या है, we should listen to understand not to reply. हमने समझने के लिए सुनना है, reply करने के लिए नहीं सुनना. ठीक है, चलो next. I know it might feel little boring, होता भी है ये,
ज्ञान की बातें होती हैं प्रोफेशनल एक्सीलेंस में बहुत सारी, बिल्कुल। बट अब मैं ज्ञान से थोड़ा सा ऊपर आ रहा हूं, मैं आपको कह रहा हूं कि सॉरी मत बोलो यार, बिल्कुल भी नहीं। बोस को भी मत बोलो, सीनियर को भी मत बोलो। हाँ कुछ सिचुएशन होती है जहां बोलनी पड़ेगी, जहां पे भारी गलती हो जाए बोलनी पड़ेगी, अदरवाइज सॉरी मत बोलो। फिर क्या बोले, पहले तो ये आपको समझना पड़ेगा हु नीड्स टू से सॉरी। एक सॉल्यूशन माइंडेड आदमी को सॉरी कहना होता है या एक इनसिक्योर मैन को सॉरी कहना होता है, किसको कहना होता है? आंसर में, वेटिंग फॉर योर आंसर इन द चैट बॉक्स। हु नीड्स टू से सॉरी, जिसके पास सोल्यूशन है उसको या इनसिक्योर मैन को सॉरी? हु नीड्स टू से सॉरी? इनसिक्योर मैन। सो आर यू इनसिक्योर? इनसिक्योर तब होगे जब स्किल्स नहीं होंगे। एक्चुअली कई बार आप इनसिक्योर होते नहीं हो बट सॉरी दिखाती है। इन प्लेस ऑफ सॉरी सबसे पहले समझो सॉरी, व्हाट डज सॉरी मीन? सॉरी मीन्स यू आर इनसिक्योर, यू आर विद लो कॉन्फिडेंस एंड यू आर डिमीनिंग योरसेल्फ, कहीं ना कहीं आप अपने आप को नीचा कर रहे हो, सो दैट्स मीन सॉरी। सो डोंट से सॉरी, से थैंक यू। अब आप कहोगे मैं लेट हो गया तो मैं कैसे थैंक यू बोलूंगा? एग्जाम्पल देता हूं, लिख लेना इसको, बहुत ही इंटरेस्टिंग और अच्छा है। आई एम सॉरी फॉर बीइंग लेट। अब इसको मैं रिप्लेस करता हूं, थैंक यू सो मच फॉर वेटिंग सो पेशेंटली। नाउ थैंक्स इज फॉर ग्रैटिट्यूड। अब जब आप थैंक्स बोलते हो ना, आप किसी को अपलिफ्ट कर रहे हो, आप किसी को कॉम्प्लीमेंट दे रहे हो। आप कह रहे हो थैंक यू सो मच फॉर बींग सो मच पेशेंट विद मी एंड वेटिंग फॉर मी सो पेशेंटली। अब सामने वाला आपको नीचे देखने की बजाय अपने बारे में सोचना शुरू करते हैं, हाँ पेशेंस टू पेशेंट टू हूं मैं। जब कहते हैं सो सॉरी, सामने वाला को लगता है सॉरी होना भी चाहिए, आपको लेट हुआ और यू फील गिल्टी इन दैट। आई एम नॉट सेइंग दैट एवरी टाइम यू कैन रिप्लेस, बट मोस्ट ऑफ द टाइम यू कैन डू इट। अंडरस्टैंड इट? इफ यस लेट्स गो फर्दर। अगर आप किसी प्रोजेक्ट में इन्वॉल्व हो और आपका वो प्रोजेक्ट लेट हो जाता है, व्हाट विल यू से? अब आपको आंसर देना, अगर आप एक प्रोजेक्ट में इन्वॉल्व हो और वो प्रोजेक्ट लेट हो जाता है, व्हाट विल यू से? क्या कहोगे आप? इफ यू आर इन्वॉल्व इन एनी प्रोजेक्ट और प्रोजेक्ट गेट्स लेट, आपका बॉस आपसे पूछता है या आपका क्लाइंट आपसे पूछता है, तो हाउ डू यू आंसर एंड रिप्लाई? गुड थिंग्स टेक मोर टाइम, ये एटीट्यूड है। बोलो बोलो और बताओ। इफ द प्रोजेक्ट फॉल्स बिहाइंड, इफ अ प्रोजेक्ट इज लेट, व्हाट वुड यू से? प्लीज अलाउ फॉर सम टाइम सम डेज मोर टू कंप्लीट इट। थैंक यू फॉर गिविंग मी मोर टाइम सर। अभी उसने तो टाइम दिया ही नहीं सर, तो ना आप मांग सकते हो, मांग सकते हो तो झुकना पड़ेगा, झुकना पड़ेगा तो यू आर डिमीनिंग योरसेल्फ। मोस्ट ऑफ द पीपल जब आप थोड़ा प्रोफेशन में जाओगे तो कुछ वर्डिंग आपकी चेंज हो जाती है। मोस्ट ऑफ द पीपल से आई एम सॉरी आई डोंट हैव दिस टू यू येट, अभी तो आप तक ये चीज पहुंची नहीं, आई एम नॉट डन इट येट, है ना? अब आता है कोई, आप फिर बहाना लगाओगे। अब आप इसको चेंज कर दो, exchange it now, read it. Thank you for your patience as we navigate this project, we'll have it by Friday of next week. Bata do, thank you for your patience as we navigate this project, you will have it by Friday of next week. Date firm kar do, infinite mat rakho, foggy mat rakho, give me 4 days, 5 days, nahin. कॉलर वाले करते हैं ना, आप कस्टमर केयर पे फोन करते हो तो
तो कहेंगे सर थैंक यू फॉर बीइंग पेशेंट सर, वी आर बीच बीच में आके दोबारा कहेंगे सर थैंक यू फॉर बीइंग पेशेंट सर, वो कहते हैं सर सॉरी वी आर डीलिंग योर प्रॉब्लम, दे से थैंक यू फॉर बीइंग पेशेंट अगेन एंड अगेन. सो दिस इज द वर्ड गुड. Sorry is a word of disappointment. Thank you is a word for appreciation. So stop saying sorry and start saying thank you. At many other places, you can replace it in many other ways. But some of the example I've given, some of the demo I've shown you. When you don't agree with others' opinion, say, I'm sorry, but I don't agree. Most people say this. It takes away from your power. Aapki power se ye cheez aapko alag lagegi, aapko junior bana degi senior ki bajaye. अब आप इस चीज की जगह बहुत बड़ी देखा है आपने, आपका बॉस कुछ कह रहा है, मेरे साथ भी ऐसा होता है sometimes I'm somewhere I'm dealing some lecture or somewhere some junior would come sir I'm so sorry sir I don't agree with the statement and then I say but I completely agree with you, all are with a different mindset and different perspective, it might happen my statement does not fit in your expectation in your perception. Then now he cannot say anything, है ना? तो हमें किसी को नहीं कहना I do not agree with you. इसके बजाय आप बोलो I appreciate your point. Now let's look at this with another perspective. Say I appreciate your point. Your point is nice, but let's look at this from the another way, from the another angle, from the another perspective. Right? और जब कोई आपको कह देता है कि आई डोंट अग्री विद यू देन यू शुड से कैन यू गिव मी द फीडबैक फर्स्ट. दिस लाइन कैन बी यूज्ड इन द ग्रुप डिस्कशन इन द गुड कंपनीज, इफ यू आर हैविंग योर ग्रुप डिस्कशन इन गुड कंपनी दिस लाइन कैन बी यूज्ड देयर आल्सो एंड दिस इज अ ब्यूटीफुल लाइन यू कैन हैव इन द बोर्ड रूम्स एंड इट हैज हेल्प मेनी पीपल टू विन द कन्वर्सेशन. नाउ You need to answer me. Do we love giving advices? क्या हमको सलाह देना पसंद है लोगों को? क्या एक मानव जाति को ह्यूमन को सलाह देना पसंद है? Do we love giving advices? Yes, we love giving advices. Can you give me the feedback on how I can do this differently? जब कोई आपसे disagree करता है, तब आप कह सकते हो, Can you give me the feedback how I can do it differently? अब this will give a power to another person and make your boss feel, make your colleague feel, make your senior feel, make your team member feel that first thing you want to learn. Second, you are asking for the feedback. It means he needs to give advice and feedback. Giver will always feel on the cloud nine. उनको जो भी आदमी फीडबैक देता है ना उनको बहुत खुशी होती है, उनको लगता है कि हाँ मुझे इंपॉर्टेंस दी जा रही है. Everyone loves advice. तो आप अपने टीम मेंबर से अपने बॉस से ये चीज ऑफ एंड ऑन पूछ सकते हो एंड constructive feedback will always support. Constructive feedback will always support. ठीक है. And your leader will be encouraged that you want to improve and trust. आपके बॉस को लगेगा कि हाँ ये तो अच्छी बात है यार, ये सीखना चाहता है, इंप्रूव करना चाहता है, तो लीडर विल फील गुड, आपका बॉस को है अच्छा लगेगा. डोंट से सॉरी फॉर बोदरिंग, दिस इज ऑल्सो रॉन्ग. इन प्लेस ऑफ दिस यू शुड से इज इट अ गुड टाइम और इज नाउ अ गुड टाइम फॉर अ क्विक क्वेश्चन एंड इफ यू वॉन्ट टू इंटरजेक्ट से सिंपली एंड काइंडली स्पीक योर माइंड व्हेन द अदर पर्सन हैज टेकन अ पोज. Don't speak in between. I'm talking about the boardroom. I'm not talking about the veg market group discussion. I'm talking about a boardroom. When somebody has stopped speaking, interject. Speak your point. Do not interrupt while the person is speaking. And when you want to bother somebody, ask. Don't say sorry for bothering or sorry for disturbing. In place of this, say, Is now a good time for a quick question or is now a good time to have a conversation? Is now a good time to speak for 5 minutes? Right? Do we express love? Yeah, definitely we express love. So we need to express gratitude too. And thank you is a gratitude. So one part of the communication I've covered now, that is sorry.
I know. You need to practice it. It does not come in a day. Professional excellence takes time. It does not come in a day. It definitely takes time. थोड़ा सा वक्त तो लगेगा इसमें, क्योंकि हमें पिछले 20, 22, 40, 50 सालों से एक आदत पड़ी हुई है. How many of you agree practice makes man perfect? I know you agree, but I completely disagree with the statement. Practice does not make you perfect, but it makes you habitual. Yeah, I repeat it. Practice does not make you perfect, but a habitual. जो भी आप लंबे समय से कर रहे हो, आप उसके आदि हो गए, उसके habitual हो गए, and that's your practice. अब आप इतने लंबे समय से सॉरी को गलत यूज कर रहे हो, इतने लंबे समय से कुछ सेंटेंसेस आप बोल रहे हो, तो उसके आप आदि हो चुके हो. उनको ब्रेक करना, नए सेंटेंसेस को लाना, नए नए वर्ड्स को बोलना, इट टेक्स टाइम, बट दीज वे विल मेक यू कॉन्फिडेंट. ये आपको कॉन्फिडेंट भी बनाएंगे. आप दो चार पांच बार यूज करोगे ना इन मैथडोलॉजी को, इट विल मेक यू कॉन्फिडेंट, बिकॉज पीपल विल अप्रिशिएट यू. नाउ कम्स द रूल ऑफ कम्युनिकेशन, एम्पैथी एंड निक. What is empathy? How many of you understand the meaning of empathy? If you understand the meaning of empathy, type U. If you do not understand, type N, so that I explain. भैया आप सबको बताता हूं मैं. Empathy word कहने में बड़ा आसान है, implement करना बहुत मुश्किल है. पहले समझते हैं, फिर बताता हूं मैं क्यों कह रहा हूं कि हालात बुरी हो जाती है इसको इंप्लीमेंट करने के लिए. योर एबिलिटी टू अंडरस्टैंड अदर्स एंड फील व्हाट अदर्स पीपल इज फीलिंग फ्रॉम द डीप विद इन, इज कॉल्ड एम्पैथी. प्रोफेशनल में आपको एम्पैथी की बहुत सारी प्रोफेशनल ट्रेनिंग अटेंड भी करनी पड़ेंगी वंस यू आर इन द जॉब. एम्पैथी एक बहुत इंपॉर्टेंट स्किल है, इसके ऊपर कंपनीज बहुत ज्यादा फोकस करती है. इफ यू आर इन सेल्स तो बहुत ज्यादा फोकस करेगी. इन वट एवर द फील्ड यू आर इन, एचआर को एम्पैथी की बहुत सारी वर्कशॉप दी जाती है, जो भी एचआर डिपार्टमेंट में होती है. सिर्फ एम्पैथी की वर्कशॉप, हाउ टू हैव एम्पैथी, एम्पैथी को लाना कैसे, उनको क्या पता, हम तो एम्पैथी के साथ पैदा हुए. हम साफ साफ कह देते हैं लोगों को, मैं आपका दर्द समझ सकता हूं. अरे कैसे समझोगे, जिस तन लागे सो तन जाने, जिस पे बीतती है पता उसी को लगता है. और कॉलेज में क्या होता है, बाबू तुमने चॉकलेट खाई मैंने खाई एक ही बात है, अरे पेट में किसी और के गई है, तुम्हें कैसे टेस्ट आया. एम्पैथी इज नॉट दैट इजी. मतलब एट द कॉलेज लेवल यू टॉक अबाउट एम्पैथी इज वेरी डिफरेंट फ्रॉम अ प्रोफेशनल लेवल. इट्स नॉट अबाउट तूने चॉकलेट खाई मैंने खाई एक ही बात है. नहीं नहीं नहीं, अंदर अंदर तो जो आदमी कहता है ना ऐसे कि तुमने चॉकलेट खाई और मैंने खाई, या तुमने समोसा खाया मैंने खाया, एक ही बात है, मैं तुम्हारी फीलिंग समझ सकता हूं. या जब चॉकलेट या खाने की बात होती है, अंदर अंदर तो फील कर रहे होते हैं खा गई, बिना दिए बिना शेयर किए द फीलिंग कम्स. तो लेट्स अंडरस्टैंड एम्पैथी. थोड़ा बहुत एम्पैथी को समझ गए ना आप. दो तरह की एम्पैथी होती है, कॉग्निटिव एम्पैथी एंड इमोशनल एम्पैथी. कॉग्निटिव एम्पैथी, आई नो योर फीलिंग. कॉग्निटिव एम्पैथी, जब आपको लगता है कि शी लव्स यू और ही लव्स यू, बट वो एक्सप्रेस नहीं करते, सो दैट इज कॉग्निटिव एम्पैथी. यू नो द फीलिंग ऑफ अ पर्सन, यू ओनली नो द फीलिंग ऑफ अ पर्सन. व्हेन यू नो, व्हेन यू एम्पैथाइज विद योर थॉट्स. इमोशनल एम्पैथी, आई फील योर फीलिंग. सो फीलिंग तुम फील कर रहे हो वही मेरे अंदर भी है, मतलब आग दोनों तरफ बराबर लगी है. दैट इज कॉल्ड इमोशनल एम्पैथी. अब आया होगा समझ में अच्छे से. Empathy is not easy word to understand, so that's why I need to take some vulgar examples. When you understand with the feeling, when you can feel the pain, असली में माँ जो होती है ना, वो माँ और बाप भी, they feel, they have emotional empathy for sure. जब बच्चा गिर जाता है तो माँ बाप को तुरंत पता लगता है. जब उसके आसपास मॉस्किटो भी होता है तो माँ बाप को बड़ा पेन होता है. उस समय एक माँ ने, आज से 6 साल पुरानी बात है, न्यूज़पेपर में भी आया था, छोटा हाथी को एक तरफ से उठा दिया था. पता है क्यों? कि उसकी उसे बेटे की टांग छोटा हाथी के नीचे आई हुई थी. She could feel the pain, feeling of the child. That's why she could lift. That's a feeling of mother. I have recently become a father like
my baby is 16 months, going to be 16 months old. Was born last year on 1st August. That's why I'm saying COVID is the best time. Reason? When the lockdown announced, it was 6 month wait for my baby to take birth. Though he came little early. वो five months में ही आ गया था उसके बाद, मतलब total 8 months. So I was happy. मैंने कहा ठीक है, अच्छी बात है, lockdown extend हो रहा है, अच्छी बात है. I want to become a father and I want to be free during that time. I don't want to join the office. तब मुझे अच्छे से पता लगा this cognitive empathy and emotional empathy. I hope you understand. जब आप नए नए relationship में जाते हो ना, या आप असली में किसी से प्यार करते हो, प्यार को चेक करने का तरीका ये सही है. असली में किसी से प्यार करते हो, मम्मी से, पापा से, तब उसको चोट लगेगी तो आपको बहुत अंदरूनी फील होगा. सो दैट इज कॉल्ड इमोशनल एम्पैथी. अब प्रोफेशन में बात बहुत की जाती है, यू शुड हैव इमोशनल एम्पैथी, बट इमोशनल एम्पैथी कम्स विद इमोशन. फॉर दिस यू नीड टू बिकम अ गुड ह्यूमन, अदरवाइज इट्स नॉट ईजी टू गेट द इमोशनल एम्पैथी. कॉग्निटिव एम्पैथी फिर भी आ जाती है, क्योंकि हमें बहुतों की फीलिंग तो पता लग जाती है, हमें थॉट्स तो पता लग जाते हैं उनके, बट हम उनके जैसा फील नहीं कर पाते. यू अंडरस्टैंड दिस कॉग्निटिव एंड इमोशनल एम्पैथी? इफ यू अंडरस्टैंड टाइप वाई, बिकॉज यू पहले आए हुए हैं तो मैं आई विल गेट कंफ्यूज्ड. अब एम्पैथी जरूरत क्यों है कॉर्पोरेट में? एक्चुअली कॉर्पोरेट में कॉर्पोरेट बहुत करना होता है एक दूसरे के साथ. असली में वो शब्द दिया हुआ है कोऑपरेट करने का, होते वो कॉम्प्रोमाइज में. अब आपको किसी की जरूरत है तो उस आदमी को अपने काम के साथ कॉम्प्रोमाइज करके भी आपको कोऑपरेट करना पड़ेगा. किसी को आपकी जरूरत है, आपको अपने ऊपर से ज्यादा सोचना पड़ेगा उसके बारे में और उसका काम पूरा करवाना पड़ेगा. तो कॉऑपरेट एक अच्छा शब्द कहा गया है प्रोफेशनल तरीके से, ताकि लोगों को अच्छा लगे, बट असली में वी नीड टू sacrifice our time, we need to compromise with our things to help others. तो इसीलिए corporate में expect किया जाता है, profession में expect किया जाता है, you should have empathy. Empathy is very essential. How and what will I think if I get into the shoes? मैं क्या सोचूंगा, क्या react करूंगा जब मैं उस situation में आऊंगा, is cognitive empathy. How and what I will feel if I get into that situation is called emotional empathy. And this is very essential. Now, इसको करने के लिए बहुत सिंपल मेथड है. आप लोगों को, लोगों की सिचुएशंस को देख के वैसा फील करने की कोशिश करो. क्या आप उनकी सिचुएशन में फील कर पा रहे हो? पहले तो देखो, कॉग्निटिव एम्पैथी डेवलप करो. आप जब उस सिचुएशन में होंगे तो आप उस सिचुएशन में क्या सोचेंगे? व्हाट वुड यू थिंक इन दैट पर्टिकुलर सिचुएशन? क्या आपका फ्रेंड भी वही सोच रहा है? अगर आपका फ्रेंड वही सोच रहा है जो आप सोचेंगे उस पर्टिकुलर सिचुएशन में, इसको कहते हैं आप में कॉग्निटिव एम्पैथी डेवलप हो रही है. और कॉग्निटिव एम्पैथी डेवलप होगी तभी इमोशनल एम्पैथी पे जाओगे. जब आप उसी तरीके से सोचोगे तभी तो वैसा फील करोगे, अदरवाइज यू वॉन्ट बी एबल टू फील द सेम इमोशनल एम्पैथी. ठीक है? और ये जरूरी है बहुत. एंड दैट्स हाउ यू विल बी एबल टू रिएक्ट. और आप सेल्स में हैं, मैन्युफैक्चरिंग में हैं, या सॉफ्टवेयर बना रहे हैं, सॉफ्टवेयर वालों को इसकी लेक्शन बहुत ज्यादा दिए जाते हैं, क्योंकि सॉफ्टवेयर आपको थोड़ा यूज करना है, कस्टमर एंड यूजर को यूज करना है. और कंपनी कहती है यू शुड हैव कॉग्निटिव एंड इमोशनल एम्पैथी टू डेवलप अ सॉफ्टवेयर. आप कहोगे मुझे कोर स्किल्स की जरूरत है, एम्पैथी की क्या जरूरत है? पर जरूरत है. जब तक आप एंड यूजर की तरह सोचोगे नहीं, रिएक्ट नहीं करोगे, फील नहीं करोगे, आप सॉफ्टवेयर को उस तरीके से बना नहीं पाओगे. ओयो रूम्स, रितेश अग्रवाल. देखो ये एंटरप्रेन्योरशिप का भी लेसन है. आज जो आपको प्रॉब्लम्स हो रही है, उस प्रॉब्लम में आप क्या सोच रहे हो, क्या फील कर रहे हो? अगर और लोग भी वही सेम कर रहे हैं, या आप औरों की सोच और फीलिंग्स को भी महसूस कर पा रहे हो, तभी तो आप सोल्यूशन क्रिएट करोगे. ओयो अग्रवाल, रितेश अग्रवाल ओयो रूम से. He loved traveling. He was a traveler. उसको प्रॉब्लम हुई होटल्स की, महंगे थे. उसने देखा कि मेरी तरह और बहुत सारे लोगों को प्रॉब्लम हो रही है, बहुत सारे यंग लोग हैं जो ट्रेवल करते हैं, बट होटल्स महंगे हैं रहने के लिए, और हर जगह है भी नहीं.
तब उसने जो ओयो रूम्स है वो कंसेप्ट बनाया, वो भी एक होटल से। होटल वाले के पास गया और कहा मैं सर्विस दूंगा यहाँ पे, भाई होटल की सर्विस अच्छी नहीं है और पैसा आप ज्यादा ले रहे हो, तो मैं सर्विस दूंगा इस रूम की, मैं बुक करवाऊंगा इस रूम को, मैं मेंटेन करूंगा। तो इस तरीके से उन्होंने होटल वाले को क्या था, उसका कोई इन्वेस्टमेंट होना था, उसको लग रहा था मेंटेन होगा तो चल जाएगा। अब उसको लोगों की फीलिंग्स और लोगों की सिचुएशन पता लगी और वो वैसा ही सोचा उसने, रितेश ने वैसा ही फील किया, तभी तो एक सोल्यूशन क्रिएट कर पाया। इसलिए कहते हैं इफ यू आर इन अ कंपनी एंड वॉन्ट टू ग्रो, हार्ड स्किल पे काम करना, हार्ड स्किल पे के लिए या इनोवेटिव आइडियाज के लिए एम्पैथी का होना बहुत जरूरी है। एम्पैथी इज नॉट ओनली द इमोशन, इट इज एन इमोशन एंड अ टूल टू इनोवेट थिंग्स। ट्रू। अब आपको बताता हूं मेरी बात, हमारे यहां पे अभी तो देखो कोविड आ गया तो सिचुएशन कुछ बदल गई, बट उससे कोविड से पहले आप मार्च 2020 से पहले की बात करो, ऑनलाइन क्लासेस पॉपुलर नहीं थी बट व्हाट्सएप बहुत पॉपुलर था अमंग यूथ। आप अगर किसी को कह दू जूम डाउनलोड कर लो क्लास लगा लो, या किसी को कह दू मेरे पास एक ऑटोमेटिक सॉफ्टवेयर है, ऑटोमेटिक थिंक है जहां पे मेरी वीडियोज है, आप एक वीडियो देखोगे दूसरे लेसन पे जाओगे, तीसरे लेसन पे जाओगे, टेस्ट दोगे फिर फोर्थ लेसन पे जाओगे, इस तरीके से चलता है। मैंने देखा यहाँ इस पर्टिकुलर कोर्स के अंदर साउथ इंडियन एनरोल करते हैं, यहाँ के लोग वही करते हैं। क्यों नहीं करते? बिकॉज दे डोंट अंडरस्टैंड इट, दे वॉन्ट ईजी। तो मैं उनकी सिचुएशन को फील कर रहा कि बात तो उनकी ठीक है यार, पहले ऐसे रजिस्टर करो फिर ये करो, ईजी क्या हो सकता, पेटीएम से पैसे लो डायरेक्ट नंबर पे और उनको व्हाट्सएप पे वीडियोस भेज दो। तो मैंने एक कोर्स डेवलप किया इंग्लिश स्पीकिंग ऑन व्हाट्सएप, फीस 899। मेरे को ये भी लगा कि बहुत सारे लोगों के पास पैसा नहीं है, दे डोंट हैव 3,000, 4,000, 5,000 rupees, बट दे वांट टू डू द कोर्स। सो आई मेड अ प्रोग्राम कॉल्ड इंग्लिश ऑन व्हाट्सएप एंड आई वॉज प्रिपेयरिंग इट, द लॉकडाउन हैपेंड। लॉकडाउन हैपेंड ऑन 24th of March 2020. And I launched this course on 24th March itself. अब सब घर पे भी थे, उसका भी benefit मिला मुझे। I had 100 students enrolled within 24 hours because they were happy. They were at home. They could not go outside. I could feel what will they do sitting at home. Let me send them the video lessons of English speaking. That I could only make because of cognitive and emotional empathy. Otherwise, I could not innovate it. I hope you understand the importance of cognitive and emotional empathy. Do you understand the importance of cognitive and emotional empathy? So let's go to the next part of NIC. It is the best skill for any leader, and it makes you the communicator, the best communicator. That you can convince anyone with this skill. And this skill I will tell you with the help of Shri Krishna and Arjuna. You know, Arjuna simply refused. भाई मैं मेरे गुरु से, भीष्म पितामह से, गुरु द्रोणाचार्य से कैसे युद्ध करूंगा, मैं मेरे भाइयों से युद्ध कैसे करूंगा, मुझे पराजय स्वीकार है, मरना स्वीकार है, हे कृष्ण मैं इनसे युद्ध नहीं करूंगा, ये मेरे अपने लोग हैं, मेरे पिता हैं, मेरे गुरु हैं, मेरे भाई हैं। कृष्ण को तो टेंशन हो गई, भाई ये क्या बोल गया अर्जुन। कृष्ण आ गए अपनी लीला दिखाने के लिए अपने रूप में, पूरा ब्रह्मांड को रोक दिया उन्होंने। अर्जुन सरप्राइज हो गए, ये क्या हुआ कृष्ण को। अब कृष्ण ने 3 क्वेश्चन पूछे, सारी प्रॉब्लम सॉल्व। वो 3 क्वेश्चन किस के ऊपर बेस थे? एन आई सी पे बेस थे। मतलब एन का मतलब होता है नीड, इंटरेस्ट, कंसर्न। क्या थे? कृष्ण ने अर्जुन से पूछा, अर्जुन हु आर यू? अर्जुन सैड आई एम क्षत्रिय। कृष्ण ने अर्जुन से पूछा, व्हाट इज द ड्यूटी एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ क्षत्रिय? टू प्रोटेक्ट द पीपल ऑफ द रीजन, to fight with people who have tortured and exploited
our reason people and this society and humanity. Right? Then Sri Krishna asked, if in your reason somebody molests a woman, if in your reason there is a torture and exploitation on the public and society, what would you do? He would say, he said, I would stand and fight with those. And if their own people, then Arjuna said, justice is justice. Whether they mine or someone else, justice has to be done. And if your own other people, your guru, your pita is helping them, he said, they are also the culprit, it means. Now, Shri Krishna asked again, Arjuna, who are you? I'm Kshatriya. What is your duty to protect reason, religion, to save? Shri Krishna said, what are you waiting for? Stand up and fight. Now, let me give you a simple example. This rule is implemented everywhere. It means you need to understand the need, interest and concern of the other person before talking. I repeat it. You need to understand the concern, interest, concern of the person who is talking to you. Get it? Let's understand it. Now you are graduate. Let's say BTech graduate or MBA graduate. You go to your home and say, Dad, I need a bike. Dad will say, you're in a final year or you're a graduate. Or I need a laptop. Laptop? You only know about spending money, no? How much money you have spent on your education, on your BTech? And now you want bike and laptop? What will you do for bike and laptop? Get a job, then buy yourself. Right? Papa is right. What is wrong? Papa has said, all right. But now talk about Papa's interest and need and concern. What is Papa's need? You to get a job. What is his concern? You to get better future. That is Papa's interest, need, and concern. Now say, Dad, my seniors are telling me I will never be able to qualify the GATE exam. And it would be very tough for me to get even a private job. Why? They are saying, you come to university by auto, you take lift, you go to one tuition, then another tuition. It takes your almost time. How would you study? You get tired. Moreover, you don't have your laptop. You do the assignment in the college and you cannot complete it at home. Next day, you are doing the same work. How will you pass? Chances are very less. Then dad says, फिर करना क्या है? आजकल वो कंप्यूटर नहीं आता, जो बैग में डल जाता है, वो ले ले. वैसे तो खर्चे करता रहता है. दाद ठीक है, इसलिए मैंने एक सस्ता सा लैपटॉप पसंद किया है, 15-16 हज़ार रुपये का ना, 18 हज़ार रुपये का, बात बन जाएगी. एक सेकंड हैंड बाइक भी, ताकि ऑटो में चक्कर भी ना लगे. और ऑटो में पता है डैड, 4 बार बैठता हूँ, 80 रुपये लगते हैं. और बाइक तो 80 रुपये में 50 किलोमीटर चलेगी, और मुझे ट्रेवल करना है सारा 20-25 किलोमीटर, वही 80 रुपये 2 दिन चल जाएंगे पापा. तो कोई सेकंड हैंड 15,000 की बाइक लेते हैं, पापा कहेंगे रुक, बारी बारी पैसे लगाता रहेगा, पैसा खर्च करने का शौक है, एक बार ले ले ढंग की बाइक, ढंग का लैपटॉप. और ध्यान दे दे, अच्छी जॉब लग जाएगी तो पैसे पूरे हो जाएंगे. यू नो, यू डिड नॉट आस्क फॉर अ लैपटॉप और बाइक, यू डायरेक्टली टॉक्ड अबाउट पापा's नीड, इंटरेस्ट एंड कंसर्न. Your age, let's imagine your age, let's assume you are 22 or 23, you are eating your food. Mummy, kitni mirchi dal dete ho aap? Tere na nakhre teri bahu ko dikha diyo. And if you are a girl, khud bana liya kar khana. Mummy will say this. Now, bahut mirchi hai. But koi nahi, aapne itne pyar se banaya, khai leta hu, but sara gala jal sa raha hai, muh jal raha hai. Aap mummy ko mat kaho कि आपने गड़बड़ की है, आपने गलत बनाया. मम्मी का नीड, इंटरेस्ट और कंसर्न आप है. मम्मी आपको ठीक देखना चाहती है, मम्मी नहीं चाहती कि आप पेन में हो. बट आप मम्मी को ब्लेम करोगे तो मम्मी सुनाएगी चार बार. अब मम्मी की नीड की, इंटरेस्ट की और कंसर्न की बात करो, मम्मी आपको पेन में नहीं देख सकती. मम्मी कहेगी रुक, अभी तेरे को आलू जो है पोटैटोज है फ्राई करके दे देती हूँ, शक्कर दे देती हूँ, घी दे देती हूँ, उससे खा दे. बिकॉज यू डायरेक्टली टॉकिंग अबाउट नीड, इंटरेस्ट एंड कंसर्न. एंड दैट्स व्हाट
श्री कृष्णा डिड, ही वाज इनफ वाइज. पापा क्या चाहते थे, चाइल्ड टू बी सेटल्ड. पापाज इंटरेस्ट इज इन गुड एजुकेशन. पापाज कंसर्न द फ्यूचर ऑफ चाइल्ड. सो टॉक अबाउट दैट, नो द अदर पर्सन एंड देन कन्वे योर क्लियर मैसेज. नाउ यू से थिंग्स वुड बी इजिली डन. What does it convey the clear message? Take this inhaler for the chest. This is an incident. A patient goes to doctor. Doctor, he tells everything, breathing issues, this and that and all. Doctor says, take the inhaler to the chest. Every day, 3 times. And come after 5 days. A banda gaya, inhaler khola, chest pe rakh diya. Subah, dopahar, shaam. 5 दिन के बाद आता है डॉक्टर, सब कोई फर्क नहीं पड़ा. आई हैव टेकन दिस इनहेलर टू द चेस्ट 3 times इन अ डे. डॉक्टर सेड, कैसे लिया? ऐसे लिया. डॉक्टर ने वो बोतल देखी, बोले ये तो पूरी भरी हुई है आपके इनहेलर का, जो इसके अंदर वो था लिक्विड, ये तो है पूरा के पूरा इसके अंदर. लिया क्या आपने? बोले मैंने यहां पे रखा, आपने कहा था. दिस इज नॉट अ क्लियर मैसेज. डॉक्टर शुड हैव स्पोकन क्लियर मैसेज. Inhale the inhaler from the mouth 3 times in a day and it will soothe your chest. Now, if there is a, somebody say there is a pet dog running in garden. Pet dog running in garden. Konsi, what does the picture come when I say pet dog running in garden? Sab alag alag sochenge. Koi Pomeranian sochega wo white fur wala dog hai na. Kuch Vodafone wala dog sochenge jo Hutch hai. Hum Indians hai, hum usko Hutch. वो हच और वोडाफोन डॉग बुलाते हैं, पग नहीं बुलाते, उसका नाम पग है बेसिकली. हम उसको कहते हैं वोडाफोन वाला डॉग. कुछ कुछ सोचेगा, कोई कुछ सोचेगा, बट ऐसे ऐसे क्यूट क्यूट डॉग आएंगे. अब ये क्लियर नहीं है भाई. जैसे कोई कहेगा देयर इज अ पेट इन द गार्डन, अब भागे भागे जाओगे पेट के साथ. एवरीवन लव्स पेट, पेट के साथ खेलने के लिए है ना. बट फिर कहते हैं देयर इज अ जर्मन शेफर्ड, देयर इज बुली इन द गार्डन. आप नहीं जाओगे, आप कहोगे छोड़, रहने दे, नहीं चाहिए पेट. So deliver your pure message, that is also clear message. So that's all about the professional excellence. I repeat a couple of things. First thing, your hard skill. Second thing, you need to work in depth on your communication. You need to work on the leadership quality. You need to build empathy. You need to use thank you in place of sorry most of the time. And then you see, within a close environment of the profession, you will be loved by the people. And you will have your own name and reputation in that organization. Only these few things, if you adopt, implement, and use, you will be at a different level in that same organization. Thank you so much for listening to me. And thank you so much for bearing me for such a long time. But you did not have any other option. Thank you. Thank you once again to Training and Placement Department. And thank you so much to Aditya V. Singh Ji, Pratap Malik Sir. And again to Guru Jambesha University Science and Technology. Thank you. Thank you so much, Pankaj Ji. Thank you for accepting our proposal and giving a session on this important topic. And I hope the participants have learned a lot of things today from you and they will inculcate these things in their life. So thank you once again, Pankaj Ji. Thank you. And if anyone has any question, so you can find me on the social media, you can find me on Google. And I am writing my email. I'm writing my professional email. You can just give me a mail. You might not receive the... revert same time, but for sure you will receive. And do connect me on the social media, because we are soon, very soon coming up some ideas to make the community on the Telegram with the 10,000 or 1 lakh people free community, in which every week I deliver some professional program or will give English classes for free or leadership classes for free, sometimes for public speaking. Thank you so much once again, sir. Thank you once again. I request all the participants to switch on their video camera so that we can have a group photograph. Oh, yes. I generally have digital hi-fi.
like this, like people turn on the cameras and then they bring their hands towards the camera on the count of three. So that comes a digital high five. Right. This digital word, physical touch, little physical touch. Okay, thank you so much. Thank you, Bhagat ji. Thank you, sir. So I'm taking a leave now. Thank you, everyone, once again.